বল নাকি, আমি জানতাম ওই জন্যই ওকে ব্লগটা শুরু করালাম। গুড মর্নিং, গুড মর্নিং ফ্রম গার্কন ভিলেজ আরিয়ান ভ্যালি। আমি আবার বলে দিচ্ছি সেটা গার্কন, আমি তখন থেকে ভুল করছে ওই জন্যই আমি ওকে দিয়ে শুরু করলাম। তুমি কি বাদ দিয়ে দিবি? আমি আবার বলছি, না এটা রাখবো আমি। তো যাই হোক, গতকালের ব্লগটা যারা দেখেছো তারা নিশ্চয়ই জানবে যে লে থেকে বেরিয়ে 160-165 কিলোমিটার মতো রাইড করে আমরা এসে পৌঁছে গেছি আরিয়ান ভ্যালিতে। আর আরিয়ান ভ্যালির গার্কন ভিলেজে পায়ুপা হোমস্টেতে আমরা একটা রুম নিয়ে নিয়েছি, আর এখন ব্লগটা শুরু করছি পায়ুপা হোমস্টেরই ডাইনিং রুম থেকে। এখানে দিদিরা রয়েছে। আমাকে মনে হচ্ছে দিদির ফোনটা আমার ফোনটা দুটোই বাইরে রাখতে হবে। যাই হোক, এখানে আমাদের ব্রেকফাস্ট এসে গেছে। সে তো আমি দেখতে পাইনি, আজকে সকালবেলা উঠে দেখতে পেয়েছি অল্প অল্প কাজ করছিস। আর যেটা মেন ইন্টারেস্টিং সেটা হলো মালবেরি ফ্রুট, এটা দিদি আমাদেরকে দিয়েছে টেস্ট করানোর জন্য। হ্যাঁ না দিদি, এটা ক্যানবেরি না, ক্যানবেরি একটুকুন ছোট ছোট গোল গোল টাইপের হয়, এটা মালবেরি গোল গোল টাইপের। শতুত, আচ্ছা শতুত, এটা কিন্তু হয়, এটা কিন্তু আমরা জেনারেলি পাই না, বাট ক্যানবেরিটা কিন্তু অন্য হয়, একটু গোল গোল টাইপের হয়। মালবেরিটা একটু লিচি টাইপের দেখতে, বাট ছোট ছোট ভাই। প্রথমে মালবেরিটা একটুখানি টেস্ট করি। মিষ্টি না? বাহ, বেশ মিষ্টি মিষ্টি খেতে, বেশ সুন্দর খেতে। দুপুর 1টা বেজে গেছে আর আমরা এখনো অবধি গার্কন থেকে বেরোইনি। আসলে পায়ুপা এই হোমস্টেটা এত সুন্দর লাগছে না, ওই জন্য আর বেরোতে ইচ্ছাই করছে না। এখানে ঠিক আমার পেছন দিকেই রয়েছে বাগান, আর আমার মাথার উপরে যে গাছটা দেখা যাচ্ছে এটা কিন্তু অ্যাপ্রিকট গাছ। এখানে অ্যাপ্রিকট হয়েও রয়েছে, যদি কাছ থেকে দেখাই এখানে, এ দেখো কি সুন্দর অ্যাপ্রিকট হয়ে রয়েছে এখানে। আর এটা হচ্ছে বাগান, ইয়ে ভি অ্যাপ্রিকট। হ্যাঁ, ইয়ে অ্যাপ্রিকট হে। यहाँ पे छोटा सा एप्पल का पेड़ लगाया है मैंने। कहाँ पे? ये, अच्छा ये वाला। हाँ। ये अच्छा, ये एप्पल का पेड़। कल्चरल प्रोग्राम देखना चाहते हैं तो यहाँ पे अरेंजमेंट करते हैं। अच्छा, यहाँ डांस प्रोग्राम होता है। हाँ जी, वो आर्यंस का डांस। हाँ, हाँ। वो डांस को पर्टिकुलर क्या बोलते? चेस। चेस। चेस बोलते। हाँ, चेस बोलते। अच्छा, डांस को। यहाँ पे रात को बोन फेयर भी करना चाहते हो तो कोई वो कर सकते हैं। यहाँ पे ग्रेप्स वाइन यहाँ का लोकल मिलेगा। अच्छा, यहाँ पे बैठ के आराम से एंजॉय कर सकते हैं। ये नाशपाती का है, ये बड़ा वाला। ये नाशपाती का? हाँ, ये डॉक्टर नाशपाती गाछ। और वो ब्लैकबेरी क्या क्या था? वो तो पीछे है। वो क्या था? वो शतूत। शतूत, शतूत। मालबेरी। मालबेरी अखरोट का। अरे बापरे, अखरोट वालनटेर गाछ। देखो अखरोटेर गाछ, ये अखरोट हुआ भी है ना उधर। अखरोट देखा जाच्छे एखान दिये, देखो। আর এদিকে যে গাছটা দেখা যাচ্ছে এটা কিন্তু আলমন্ডের গাছ। এই যে দেখো, আলমন্ড হয়ে আছে এর মধ্যে, এগুলো হচ্ছে আলমন্ড। মানে মতলব আপকো তো খরিদনা কুছ নেই পড়তা, আলমন্ড ভি হে, অ্যাপেল ভি হে, অ্যাপ্রিকট ভি হে, ওয়ালনাট ভি হে, আর কি চাইয়ে? ইয়ে আপ লোক কে বেচতে ভি হো কি? হ্যাঁ, বেচতে না, বেচতে। আরে ভাবো, মানে আমাদের ওখানে বাগান থাকে কি সবজির ক্ষেত, এমনি বাগান, আর এখানে আলমন্ড, ওয়ালনাট, তারপরে অ্যাপ্রিকট, সব কস্টলি জিনিসের বাগান রয়েছে। আপেল, এখানে হচ্ছে খিরা, মানে শশা, গোবি, টমেটোর সব চাষ হয় এখানে। চলো এবার আমরা দেখবো হচ্ছে মিউজিয়ামটা। মিউজিয়ামে অনেক কিছু দেখার রয়েছে, অনেক কিছু জানতে পারবো আমরা। চলো যাই ভেতরে, যাই মিউজিয়ামের ভেতরে, যাই। একদম বাড়ির লাগোয়াই রয়েছে মিউজিয়াম। এই মিউজিয়ামের মধ্যেই প্রথমে দিদিদের পূর্বপুরুষরা থাকতো আর কি। তো চলো মিউজিয়ামটা দেখে আসি। এখানে মিউজিয়াম সম্বন্ধে লেখা আছে হিমালয়ান আরিয়ান লাপডাক মিউজিয়াম। ইয়ে হামারা পুরানা ঘর হুয়া করতা থা, हमारा जो एंसेस्टर लोग यहाँ पे रहते थे, तो ये 4 मंजिल का उस समय का घर हुआ करता था। अच्छा, ये सबसे पहले भेड़ बकरी रखने का जगह होता ये
एनिमल्स गैलरी, इधर है अभी बेर बकरी के? अभी बेर बकरी नहीं बन किया हुआ है, अभी तो पहाड़ में छोड़ दिया है। अच्छा, सर्दियों में बंद करते हैं यहाँ पे। अच्छा, और ये दूसरा मंजिल पे अपना जो विंटर का रहने के जगह हुआ करता था, विंटर के किचन और बाकी अंदर जाके देखेंगे। और ये तीसरा मंजिल पे गर्मियों का किचन। अच्छा। और गर्मियों का बैठने की जगह। कितना साल पुराना होगा ये घर? ये 500 साल पुराना। 500 साल पुराना घर, अरे बाप रे। हमारा यहाँ जो आए थे 3 लोग आए थे यहाँ से, अलेक्जेंडर का सोल्जर रहे होंगे तो भाई भाई बन के रहे होंगे। अच्छा। 3 आए थे वहाँ से, गालो दो लो मिलो। अच्छा अच्छा। तो इनके साथ हरी दे, क्या हरी दे, एक सिस्टर उनके साथ, एक सिस्टर भी थी। वो उधर पहाड़ से शिकार करते करते, उस समय खाना कुछ नहीं था, ऐसे आ गए और वो दा विलेज में पहुंच गए। बाद में ये तीनों भाई डिस्ट्रीब्यूशन हो गए, एक रहा दा में, एक हनु में। हाँ। एक भाई यहाँ, इधर कौन है? इधर गोलो, गोलो, गोलो। हाँ। अच्छा। जो कि यहाँ का लद्दाख फैमिली, हम इस घर को कहते हैं सबसे पहला जो घर बसा था यहाँ से, मतलब गारकोन में सबसे पहला, सबसे पहला जो बाई का घर था ये, इस घर से पूरा डिस्ट्रीब्यूट होते होते पूरा गांव बन गया है अभी तो। यही आर्यन वैली टोटल 5 ग्राम रोचे जेखने आर्जोरा निजे दे बसती स्थापन करेछे। सेई 5 ग्रामेर नाम हलो गारचिक, गारकोन, गारकोन माने आमरा एखाने रोयेछि, तार साथे दा रोयेछे, बायमा रोयेछे आर हानु रोयेछे। दीदी जेटा प्रथमेई बोललो जे गालो मिलो दिलो बोले 3 जन भाई छिलो आर तादेर एकजन बोन छिलो, তারা আলেকজান্ডারের আর্মিতে ছিল। 3 ভাই ডিভাইড হয়ে যায়, ডিভাইড হয়ে একজন দাঁতে থেকে যায়, আর গালো বলে যে ভাইটা ছিল উনি গারকোনে এসে নিজেদের বাড়ি তৈরি করে। এই বাড়িটা রয়েছে 500 বছরের পুরনো, আর এর থেকেও আগে ও এসে এখানে মানে বসতি স্থাপন করে বলতে পারো। তো চলো আমরা ভেতর দিকে যাই। আর আলেকজান্ডারের আর্মি, বুঝতেই পারছো আরিয়ানদের কালচার কত পুরনো একটা কালচার। তো চলো এবার আমরা মিউজিয়ামের ভেতরে যাই, দেখি মিউজিয়ামে কি রয়েছে। ইস মিউজিয়াম মে বি বাহার সে কোই আর্মি আয়ে তো ইসকে আন্দর এসে হি এন্টার নি হো সকতে থে। আচ্ছা। কিউকি ইসকে আন্দর হামারে ইয়াহান জো বহুত শুদ্ধিতি কে সাথে রহতে থে, পহলে হামারা কোই রিলিজন নি হুয়া করতা থা, हम प्रकृति का पूजा करते थे। अच्छा। हम हर सुबह जो छतों के कोने पे ये अग्नि जला के। अच्छा। अग्नि जला के सूरज, ये ऐसे प्रकृति का पूजा होता था? हाँ ऐसे ही होता। अच्छा। अग्नि जला के सूरज के आने का वेलकम के लिए हर छतों पे अभी भी। हाँ। अभी भी अग्नि जलाते हैं, अब तो सो के बैठे थे नहीं तो हमने पूरा सुबह उठ के छत पूजा किया हुआ था। तो इसमें मुझे क्या करना पड़ेगा? हाँ, तो इस घर के अंदर चिकन अंडा ये अलाउड नहीं हुआ करता था। अच्छा। तो हमने ये पहले भी करते थे, जो बाहर काम में आए तो प्यूरिफाई करके लेते थे। अच्छा। ये जुनिपर है, ये पहाड़ों से लाते हैं। क्या है ये? जुनिपर है ये। अच्छा। ये पहाड़ों से लाते हैं, इससे शुद्धि करते हैं। अच्छा। और हमारे पूजा में भी यूज होता है। हाँ। तो आपको पहले शुद्धकरण करके, शुद्धि करके। हाँ। फिर अंदर लेते हैं। আমার শুদ্ধিকরণ হয়ে গেল, এবার আমি ভেতরে ঢুকে গেছি। ये देखिए पहले जो लॉक सिस्टम हुआ करता था, ये दरवाजे इस तरह के होते थे, छोटे दरवाजे होते थे, और पूरा लद्दाख का जो घर का हाइट जो था वो छोटा होता है, क्योंकि सर्दी बहुत ज्यादातर यहाँ सर्दियों में गुजारते हैं, सर्दी बहुत होते थे, तो सर्दी से बचने के लिए घरों का हाइट जो है वो छोटा बनाते थे। अच्छा। क्योंकि गर्मी के लिए सुविधा ज्यादा नहीं होती थी, घर में एक चूल्हा जलता था, उसमें परिवार बहुत ज्यादा होते थे तो चूल्हे पे सब नहीं आ सकते, घर जल्दी से हीट हो जाए, इसलिए ये दरवाजा छोटा रखना और घर का हाइट जो है छोटा रखते थे। मैं घुस पाऊंगा अंदर? हाँ, और तो घुस पाऊंगा। देखिए आप ये इस तरह से। अच्छा, वो अंदर से। हाँ, ये मैं हुंडरमन में दिखा था, ऐसा थोड़ा एक लॉक था हुंडरमन। हाँ, हाँ, आप हुंडरमन के बारे में जानते हो? हुंडरमन। हाँ, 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 वहाँ भी एक म्यूजियम है ना। हाँ, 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 वो मैं देखा म्यूजियम। हाँ, ये देखिए इस तरह से खोलना। अरे बाप रे, इस तरह से बंद करना हुआ करता है। इसका की भी दिखाती हूँ मैं। यहाँ से एक लकड़ी का की डाल के इसको पूरा लॉक कर देते। अच्छा, समझ गया, समझ गया। यहाँ पे हमारा जो एग्रीकल्चर टूल्स रखा हुआ है भैया, चीजें जो है छोटे मोटे सब एक दूसरे से जोड़ जोड़ के खेतों में काम करने के लिए यूज करते थे। अभी तो ये सारा खत्म हो गया, मशीन आ गए खेतों में। आप ये देखिए यहाँ पे हल, इस हल को 2 बैल के बीच में रख के खेत जोड़ने का काम करती थी। अच्छा। हाँ, तो ये यहाँ पे एक सुराख है ना। हाँ, हाँ। उसमें यहाँ अब रिकॉर्ड होता है, आपने देखा वो तो। हाँ। उसका जो नट का ऑयल निकलते हैं हम। अच्छा अच्छा। तो बाजू में हेवी नट पड़ जाए, इसमें पहले कुत्ते थे। अच्छा। फिर इस सलबट्टे पे ना हाथ से। हाँ। इस तरह रगड़ रगड़ के मुलायम करते थे,
और उस सलबट ये तेल तेल बनता था क्या? हाँ हाँ हाँ, वॉलनट का ये मतलब वॉलनट का भी बनता है और एप्रिकॉट का भी बनता है। अच्छा, समझ गया। तो उस पे हाथ से निचोड़ के तेल निकालते थे। अच्छा, गेहूँ और घास को अलग करने के लिए। अच्छा, इसको हवा में उड़ा उड़ा के गेहूँ जो नीचे रहता है जो घास वो गंदगी हवा ले जाती थी। अच्छा, तो गेहूँ को प्यूरिफाई करने का काम ये करती थी। अब ये देखिए, मैंने जो आपको लॉक और की के बारे में बताया अभी, इसका की ऐसा होता था। अच्छा, मतलब पीछे जो लॉक था इसका की ऐसा होता था। ऐसा ही समझ गए। हाँ जी, ये कच्चा लिखा है। कच्चा का मतलब होता है हमारा विंटर का किचन को कच्चा कहते हैं। ये किचन है? हाँ, विंटर का किचन है भैया। अरे बाप रे। हाँ, ये इसमें हमारे पूरा परिवार रहते थे पहले। थोड़ा ध्यान से आना, सर पे लग जाओगे। नहीं नहीं नहीं, आप उधर जा सकते, मैं आगे जाके आपको बताती हूँ। अच्छा, ये चूल्हा हुआ करता था भैया। अच्छा, इस चूल्हे पे लकड़ी से लकड़ी का आग जला के खाना पकाते थे। और यहाँ पे खाना पकाने के लिए जो बर्तन जो होते थे वो पत्थर के बर्तन होते थे। अब यहाँ पे देख सकते हैं, ये वाला पत्थर का बर्तन है और यहाँ पे भी है पत्थर का बर्तन। हाँ। ये बड़ा वाला पत्थर का बर्तन और वहाँ पे भी है और ये भी है आपको दिखाने के लिए हल्का सा। बासुनटा होच्छे पाथरेर बासुन। इसको फ्राई पैन कहते हैं। मैंने तखन एरकम भाबे फ्राई पैन छिलो आर कि पाथरेर। हाँ, ये देखिए, ये कच्ची जो है सब्जी डालने के लिए। अच्छा, ये जुनिपर का लकड़ी का बना है। ये जुनिपर का लकड़ी बहुत सख्त होता है। किसका लकड़ी? जुनिपर। मैंने जो आपको प्यूरिफाई किया, हाँ, किया हाँ, हाँ। वो पहाड़ों से लाते हैं। अमर ना इखाने ढूके पूरे हुंडरमन ग्रामेर एक टा फील आसछे। माने पुरानो आरियंस देर कल्चर, अलेक्जेंडर समयकार कल्चर इखाने देखते पाया जाच्छे। माने मैं क्या बोलूं समझ में नहीं आ रहा, आप ही बताओ पूरा। यहाँ पे अंडरग्राउंड स्टोरेज देखिए भैया, इसके अच्छा। अंदर एक स्टोरेज हुआ करता था। यहाँ पे भी एक स्टोरेज हुआ करता था। पहले जमाने में हमारे यहाँ लोग, हमारे पुरुष लोग नेचर का पूजा करते थे, प्रकृति का पूजा करते थे। हमारा कोई रिलीजन नहीं हुआ करता था। बाद में बुद्धिज्म का एक लामा जी, एक गुरु आ गए, फिर हमको बुद्धिज्म में कन्वर्ट किया। उस समय का जो है गुरु पद्मसंभव के समय में। अच्छा। तो वो यहाँ पे विजिट किया था इस घर में, अपना फिंगरप्रिंट्स छोड़ के इस घर में ब्लेस छोड़ के गया है इस पत्थर पे। हम पहले जो नेचर का वर्शिप करते समय पत्थर रख के पूजा करते थे। जो भी अपने माता खाना पकाती थी पहले ऑफर करती थी उस पत्थर को, जो कि आप हैं शिवलिंग की तरह, वहाँ ऑफर करके फिर फैमिली को पूरा परोसती थी। पूरा पूरा पेशोने घर थे हमने बेरी एसछी एग्रीकल्चर गैलरी थे के सुने हमें जस्ट मोहित हो जाच्छी। आर जोदेर कल्चर এটা যে এত কাছ থেকে আমি জানতে পারছি, মানে সত্যি ভগবান আমাদের এই প্রিভিলেজটা দিয়েছে, খুব ভালো লাগছে আর কি। হাসবিয়ার খান আপনি ভাষা মে হাসবিয়ার খান কো কেতে হে জো সামার কা কিচেন কো হাসবিয়ার খান কেতে হে জো সামার কা গর্মিও কা কিচেন। ইয়ে গর্মিও কা কিচেন, নিচে থা ও সর্দি কা কিচেন, ইয়ে গর্মি কা কিচেন। হ্যাঁ, আচ্ছা, হাসবিয়ার খান কেতে গর্মি কা কিচেন হি নেই, গর্মিও মে কা মে বেড়নে কি জগা কো হাসবিয়ার খান হি কেতে। আরিয়ান্স, আরিয়ান্স বলতে হে ইসকো। আচ্ছা, মানে আর্যদের ভাষায় জবের খাং বলতে হে গর্মিও কে কিচেন কো, গর্মিও মে জাহা ব্যাঠতে হে উধার বলতে। আচ্ছা, তো ইয়ে দেখিয়ে, ইয়ে আইবেক্স কা সর জো হে ইয়াহাঁ পে লটকা কে রাখা হে। ইয়ে আইবেক্স হামারে ইয়াহাঁ বহুত সুন্দরতা মানতে হে। ইয়ে পাহাড়ো মে বহুত সুন্দর সে চলতা ফিরতা হে, তো ইয়ে বহুত সুন্দর হে। ইসলিয়ে নজর জো হোতা হে ইস পে বুরি নজর জাতা হে, ইয়ে বুরি নজর অন্দর জানে নি দেতা হে, ইয়ে কাহাওয়াত হে। আচ্ছা, ইসলিয়ে ইয়াহাঁ লটকা হে। এটা আইব্যাক্স এর, ইয়ে কিতনা পুরানা হোগা আইব্যাক্স কা ইয়ে স্যার? পাতা নেই ইয়ে কিতনা পুরানা হোগা। চলো ভেতরে যাই। ये बेरखान नीचे से थोड़ा खुला होता है क्योंकि आप देख सकते हो ये खुला खिड़की है। हाँ। और रहने का जगह तो सिस्टम तो यही होता है, सेम सेम ही होता है। सेम सेम ही। ये सब पत्थर का ही है क्या? हाँ, ये पत्थर और मिट्टी के बर्तन इसी में यूज करते थे पहले। ये देखे लाइट के लिए उस समय का कैंडल। अच्छा अच्छा। हाँ, ये प्रदीप, बंगाली में इसको प्रदीप बोलते। अच्छा, हैं। वहाँ भी ऐसा होता था क्या? दिया दिया। हाँ, दिया है ना। हाँ। लाइट में, लाइट के लिए यही करते थे पहले। कि ये हमारा यहाँ का, यहाँ जो होते हैं पहले ऊन के कपड़े पहनते थे। हाँ। शिप के ऊन के कपड़े बनाते हैं। इसको धागा, पहले तो धागा बनाना पड़ेगा। इसको पैनल है ये इस तरह से। अच्छा। तकली इस पे धागा पीलते थे। अच्छा। इसको हमारे भाषा में आलो कहते हैं। ये करछी का काम करता है। करछी मतलब
चम्मच। अच्छा इतना बड़ा चमचा? हाँ इतना बड़ा, इसमें बड़ा देखिए इतना बड़ा चमचा। अरे बाप रे, ज्यादा फैमिली हो तो ये यूज करते थे या कोई फंक्शनों में उस समय का, ये छोटा फैमिली हो तो ये यूज करते थे। अपने यहाँ का डिश बनाने के लिए यूज करते हैं, पापा कहते हैं, डिश का नाम पापा है। पापा? हाँ पापा। मेरा जो निक नेम है ना वो पापा है। अच्छा हाँ पापा पापा के पुकार रही थे। यहाँ पे देखते हैं पहले, ये लेडीज का सर्दी में पहनने का कपड़ा है, इसको फेरन कहते हैं। ये लेडीज का पैंट है, इस तरह से सुई धागा से डिजाइन किया हुआ है। ये देखिए फेरन, फेरन फेरन कश्मीर में जो हाँ फेरन और लंबा होता है उनका, तो अपना लोकल हमारे भाषा में भी इसको फेरन कहते हैं। इस डिजाइन का नाम पनमा कहते हैं। पनमक? पनमा, पनमा। हाँ। अच्छा अच्छा। उस समय का ये शेर में जो तोलते थे ना, शेर में एक शेर दो शेर करके तोलते थे। अच्छा बाटखरा, मैंने हमारे बांग्ला जगह बाटखरा बोले, এটা হচ্ছে তখনকার বাটখরা, আরিয়ানস দে বাটখরা। इसको बुश कहते हैं। क्या कहते हैं? बुश। अच्छा ये हमारे पुरुष लोग यहाँ पे अपने बेल्ट में रखते हैं तो सुरक्षा के लिए। এটাকে বলে হচ্ছে बुश, অনেকটা কাস্তের মতো দেখতে, ये धार रहता है ना इसमें। हां धार रहता है। এটা হচ্ছে আত্মরক্ষার জন্য ছেলেরা বুকের মধ্যে লাগিয়ে রাখতো আরিয়ানসরা। यहाँ पे बच्चों के कपड़े है, देखिए ये छोटे बच्चों के कपड़े, इसको कुर्तिनी कहते हैं, इसको खो कहते हैं। ये टोपी है, बच्चा एक साल का हो जाए तो इस तरह से डिजाइन से टोपी पहनाते हैं। तो घोड़े का कुछ सामान रखा है, घोड़े पे उस समय थप्पड़ खेलते थे। पोलो खेलते जिनिस दिए बॉल रोज है और स्टिक। बहुत बढ़िया। ये घोड़े में बैठने का है ना? ये घोड़े में बैठने का सडन। ये देखिए ये कहीं दूर अगर जाएं तो इसमें पानी लेके जाना या वाइन लेके जाते थे घोड़े पे सवारी करते समय। अरे बाप रे बहुत बढ़िया। इस रूम को हम कहते हैं रफसल भैया, यहाँ पे लिखा हुआ है रफसल। तो रफसल, रफसल जो रफसल उस समय का जो गेस्ट रूम की तरह था रफसल, कोई खास मेहमान आए तो इसमें रखते थे, और घर का जो छोटा मोटा फंक्शन हो तो इसमें करते थे। मतलब अभी हम लोग जिसको ड्राइंग रूम बोलते हैं वो हाँ, ये है। हाँ, हाँ। जो गेस्ट आते हैं, गेस्ट आके इधर बैठते हाँ, थे, इधर बैठते थे। हाँ। अच्छा ये आलमंड क्यों रखा है? ये खाने के लिए लीजिए खाना। अच्छा, ये आलमंड मिल गया मेरे को। সত্যি দিদি এত ভালোভাবে আরিয়ানসের পুরনো কালচার আমাদের বুঝিয়ে দিল, থ্যাংক ইউ সো মাচ দিদি, থ্যাংক ইউ সো মাচ। আর ইয়ে দিদি কা ঘর, মানে এই পেছনে যে ঘরটা দেখা যাচ্ছে এটাতেই আমরা রয়েছি, দিদিরা এখন এখানেই থাকে। 1990 মে বানা থা না ইয়ে 500 সাল পুরানা, ইয়ে 1990 মে, এটা হচ্ছে ব্যাপার। আর ঠিক এখানে যেটা টিনের চাল দেখা যাচ্ছে এটাই রয়েছে প্রাইমারি স্কুল ছুসকিত, আমাদের বাচ্চা ছুসকিত এই স্কুলেই পড়তে যায়। আর ঠিক এই নিচ দিয়ে সামনে চলে যাচ্ছে ইন্দাস রিভার, এদিক থেকে নিচে চলে যাচ্ছে গিয়ে স্কারদুতে চলে গেছে, স্কারদু এখন পিওকেতে পড়ছে। গিলগিট বালতিস্তান সম্বন্ধে আমরা শুনেছি সবাই, তো ওইদিকে ঢুকে যাচ্ছে ইন্দাস। খুব সুন্দর লাগলো এই গারকন ভিলেজ, খুব সুন্দর লাগলো এখানকার অ্যাম্বিয়েন্স, এখানকার শান্ত পরিবেশ, চারপাশের পাহাড়, জাস্ট মুগ্ধকর, মনোমুগ্ধকর জায়গা, পুরো মনোমুগ্ধকর জায়গা। এই ভিডিওটাকে আমি ডেডিকেটেডলি আরিয়ান ভ্যালির উপর রাখতে চাইছি, তো এই ভিডিওটা আমি এখানেই শেষ করব। ভিডিওটা যদি ভালো লাগে তাহলে অবশ্যই কিন্তু একটা লাইক করো, আর যদি বেশি ভালো লাগে, আর যদি তোমাদের মনে হয় যে এই আরিয়ান ভিলেজ সম্বন্ধে, এদের কালচার সম্বন্ধে তোমাদের কাউকে জানানোর রয়েছে তাহলে অবশ্যই কিন্তু তাদের সাথে এই ভিডিওটা শেয়ার করে দিও। চলো আপাতত এই ভিডিওটা আমি এখানেই শেষ করছি, এরপরে থাকবে আমাদের জার্নি, মানে আমাদের নেক্সট ডেস্টিনেশনের জার্নি। তো থাকো ব্লগে, থাকো দেখতে থাকো, আপাতত এখান থেকে টাটা, টেক কেয়ার অ্যান্ড গুড বাই। Thank you so much.